क्या आप मेरी लाल गाय मम्मी हो? नहीं। फिर क्या आप मेरी लाल गाय मम्मी हो? नहीं नहीं। ओ अच्छा, फिर क्या आप मेरी लाल गाय मम्मी हो? हाँ बेटा, मैं ही तुम्हारी लाल गाय मम्मी हूँ। क्या आप मेरी हरी गाय मम्मी हो? नहीं। फिर क्या आप मेरी हरी गाय मम्मी हो? हाँ बेटा, मैं ही तुम्हारी हरी गाय मम्मी हूँ। क्या आप मेरी नीली गाय मम्मी हो? हाँ चिंटू बेटा, मैं ही तुम्हारी नीली गाय मम्मी हूँ। ये सबकी मम्मी मिल गई। मम्मी के लिए लाइक करो।